यहाँ पे एक एयर कंडीशनर चल रहा है जिसमें कि कस्टमर ने नॉइज़ की प्रॉब्लम इंडिकेट की है कि हमारा एसी का आउटडोर जो है वो बहुत ज़्यादा नॉइज़ कर रहा है। तो हम लोग इसको खोल के देखेंगे कि यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है। बेसिकली ये कोई पार्ट जो है वो अंदर हिट कर रहा है। तो जब कभी भी आप इस तरह की किसी प्रॉब्लम पे जाते हैं, पैनिक मत होइए, बहुत ही सिंपल वे में इसको चेक करिए। कोई ना कोई पार्ट जो है वो कहीं ना कहीं पे प्रॉब्लम कर रहा होगा। आप ऐसे प्रेस करके देख सकते हैं। ये पैनल हम यहाँ से प्रेस करके देखते हैं, देखिए बिल्कुल स्मूथ हो गया। दैट मीन्स अंदर कोई चीज़ जो है वो इस पैनल से टच कर रही है। तो हम लोग अभी इस यूनिट को खोल के देखेंगे, ओपन करके देखेंगे कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ पे है। ये बहुत बार हमारा क्योंकि कंप्रेसर हमिंग कर रहा है, इस हमिंग की वजह से कई बार ये शोर जो है वो कस्टमर को इरिटेट करता है। अगर जहाँ पे वो आराम कर रहा है, सो रहा है, उसके पास ही आपने आउटडोर लगाया है, तो ये नॉइज़ की प्रॉब्लम हमेशा उसको परेशान करती रहेगी। तो इस एसी में हम लोग अभी ओपन करके देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे हमने देखा कि ये डिस्चार्ज पाइप जो है वो बिल्कुल टच किया हुआ है इससे, और इसी की वजह से हम बाहर से पैनल प्रेस करते हैं तो ये साउंड कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, कोई रबर की पैकिंग यहाँ पे हम लोग प्लेस कर देंगे, तो जो भी इसकी नॉइज़ है वो एकदम कंट्रोल में आ जाएगी। आपको दिख रहा होगा क्लियरली कि यहाँ पे ये डिस्चार्ज पाइप जो है वो बॉडी को टच कर रहा है। डिस्चार्ज नहीं बल्कि ये सक्शन पाइप है, सक्शन पाइप है, डिस्चार्ज नहीं है। तो अभी हम लोग यहाँ पे कुछ अरेंजमेंट करते हैं कि इसको प्रॉपरली फिक्स किया जा सके। तो हमने पहले यूनिट को ऑफ़ किया। ऑफ़ करने के बाद यहाँ पे हमने ये एक फोम की पैकिंग लगा दी है, और अब दोबारा से हम यूनिट को ऑन करेंगे। ऑन करके फिर देखेंगे कि साउंड का लेवल कहाँ पे है। अगर अभी भी आवाज़ नहीं गई है तो फिर हम लोग इसमें अलग से कुछ अरेंजमेंट करेंगे। तो अभी हम लोग इसको ऑन करके देखते हैं। तो ये एसी हमारा ऑन हो चुका है और साउंड अभी बिल्कुल कंट्रोल में है। हम लोगों ने ये एक मोटा सा फोम का पीस यहाँ लगा दिया है। अभी इसका हम लोग टॉप कवर लगा के देखेंगे। एक बार फिर से इसकी साउंड चेक करेंगे कि ये साउंड जो है वो अभी हमारे कंट्रोल में है कि नहीं। तो दोस्तों परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। छोटी छोटी आवाज़ें हमारे सिस्टम से, हमारे यूनिट से आ सकती हैं। और आप देख रहे हैं कि जो बहुत ज़्यादा शोर कर रहा था वो ऑलमोस्ट आवाज़ जो है अब ख़त्म हो गई है। तो इस तरह से हम लोग प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। और स्क्रू भी जब भी आप लगाइए तो कोशिश करिए कि सारे स्क्रू लगाइए और प्रॉपर स्क्रू टाइट होना चाहिए। बहुत बार यहाँ पे फाइबर के वॉशर्स भी होते हैं साउंड को कम करने के लिए। अगर कहीं पे कोई पैनल आवाज़ कर रहा है तो वहाँ पे आप फाइबर के वॉशर्स लगा सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम को लेके हमारा कस्टमर काफ़ी दिनों से परेशान था, और एक छोटी सी चीज़ से ये प्रॉब्लम ऑलमोस्ट इरेडिकेट हो गई। पाइप को थोड़ा अंदर भी दबाया जा सकता था, लेकिन उसमें क्या था, मे बी पाइप के क्रैक होने के चांसेस होते, तो हम लोग कोई रिस्क नहीं लेते हैं। लीकेज के चांसेस पॉसिबल हैं अगर आपने ज़्यादा उसके ऊपर ज़ोर लगा दिया। तो इस तरह से ये मशीन प्रॉब्लम ऑलमोस्ट सॉल्व हो गई 100%। यहाँ पे हम लोग एक पंप की वर्किंग चेक करेंगे। कार्चर पंप है ये, हमने ये पानी से इसको कनेक्ट किया हुआ है, और इसी यूनिट को थोड़ा सा वॉश करके देखेंगे। और पहले तो हम लोग इसका कंट्रोल देखते हैं कि कैसे काम करता है कंट्रोल इसका। तो हम लोग इसका कंट्रोल काम करें, देखेंगे। ऑन करें। इसे हम यहाँ से स्लो कर सकते हैं बिल्कुल, और यहीं से इसको हम फास्ट कर सकते हैं।
तो जितनी रिक्वायरमेंट है उतना ही यूज़ करेंगे। ये हमारी शायद कार वॉश में काम आएगा। तो हमको एसी की धुलाई के लिए इतने स्लो में ये एसी आराम से क्लीन हो जाएगा। तो ये एसी हम लोग क्लीन करके देखेंगे। पहले टॉप से क्लीन करेंगे। अच्छा, जहाँ पे इसका ये वायरिंग बॉक्स है उसका केयर करेंगे हम लोग। वायरिंग बॉक्स में अननेसेसरली पानी फिलअप नहीं करेंगे। तो ऊपर से टॉप क्लीन कर लेंगे। स्लो पे ही करके क्लीन करेंगे। तो बहुत अच्छे से ये टॉप हमारा क्लीन कर देगा। ऑन करो। देखिए कितनी धूल यहाँ से निकल रही है। तो बहुत कम वक्त में, बहुत कम समय में हमारा ये यूनिट क्लीन हो जाएगा। अब हम इसको कंडेंसर को देखेंगे किस तरीके से इसका कंडेंसर हम क्लीन कर सकते हैं। हाँ, स्टार्ट करो। तो कंडेंसर को भी हम लोग साइड से ही क्लीन करेंगे। इसको बेंड भी कर सकते हैं, ये बेंड हो जाएगा। बहुत कंडेंसर गंदा नहीं है, लेकिन फिर भी अगर हम इसको 10-15 दिन में, 20 दिन में एक बार क्लीन कर देंगे तो ये पूरी गर्मी बेहतरीन कूलिंग देता रहेगा। हल्का सा तिरछा रखेंगे कि डायरेक्ट फैन के ऊपर फोर्स ना जाए। तो आउटडोर की इस तरह से हम लोगों ने पूरा आउटडोर हम लोगों ने अच्छे से क्लीन कर दिया है। तो एक काम से हम लोग आए थे कि ये नॉइज़ कर रहा था, और अब देखिए इसका आउटडोर भी चमचमाने लगा और अब ये बढ़िया कूलिंग करता रहेगा। गर्मी बहुत ज़्यादा है यहाँ पे।